हाय दोस्तों, हेल्थ एंड टिप्स चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, ठंड का मौसम लोगों को बहुत पसंद होता है, लेकिन ये मौसम अपने साथ ढेर सारी बीमारियां लेकर आता है। ठंडे मौसम में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार जैसी समस्या होती रहती है। दोस्तों, ठंड के मौसम में इम्यूनिटी स्लो होने की वजह से शरीर इन बीमारियों से लड़ नहीं पाता है। इम्यूनिटी को मजबूत करने के लिए एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी से भरपूर खाने की चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करें। संतरा सर्दियों के मौसम में मिलने वाला एक मौसमी फल है। संतरा विटामिन सी और कैल्शियम से भरपूर होता है। आमतौर पर सर्दी जुकाम होने पर यह जल्दी ठीक होने का नाम नहीं लेता है। सही आहार लेने और आराम करने से यह धीरे धीरे ठीक हो जाता है। पानी आपको दिन भर हाइड्रेट करने में मदद करता है। सर्दी खांसी के कुछ उपचार व घरेलू टिप्स। जब गले में खराश का एहसास हो तो मुलेठी के पत्ते व तुलसी के पत्ते चबाएं। सर्दी के मौसम में बीमारियों से दूर रहने के लिए नियमित रूप से हल्दी वाला दूध पिएं। सर्दी के दिनों में बादाम का सेवन करें। सर्दी के दिनों में सर्दी खांसी होने पर अदरक, नींबू और हल्दी वाली चाय बहुत फ़ायदा पहुंचाती है। गले की खराश से राहत पाने के लिए शहद का सेवन करें। सर्दी के समय में मिलने वाले मौसमी फल खाएं। खांसी जुकाम से राहत के लिए शहद में थोड़ी किशमिश मिलाकर सेवन करें। खांसी होने पर कपूर को सरसों या तिल के तेल में मिलाकर थोड़ी देर रख दें, फिर इस तेल को छाती व पीठ की मालिश करें। फ्रेंड्स, इसके अलावा अरसी के बीजों को भूनकर शहद या मिश्री के साथ चाटें। भोजन करने के 1 घंटे बाद पानी पिएं, जिससे पाचन तंत्र ठीक होगा और खांसी की समस्या कम होगी। तवे पर लौंग को सेक कर उसको पीस कर चाटने से काली खांसी की समस्या दूर हो जाती है। बच्चे को अगर सर्दी लग गई है तो उसकी सर्दी को दूर करने के लिए लौंग को पानी में उबालें, फिर वो पानी बच्चे को पिला दें। इससे उसकी सर्दी को राहत मिलेगी। सर्दियों के दिनों में गुड़ खाना फ़ायदेमंद होता है। इसकी तासीर गर्म होती है। इसके नियमित सेवन से यह खून से टॉक्सिन बाहर निकालता है और खून को शुद्ध करता है। इससे त्वचा में चमक आती है। सर्दी की वजह से परेशान है तो काढ़े का प्रयोग करें। काढ़ा बनाने के लिए काली मिर्च, लौंग, अदरक, तुलसी का पत्ता, गिलोय, हल्दी, सेंधा नमक डालकर काढ़ा बनाएं और इसको पिएं। इससे खांसी और सर्दी की समस्या दूर होती है। छोटे बच्चे को यदि सर्दी लग गई है तो उसको सोने से पहले उसके पैर के तलवे और छाती पर सरसों के तेल से उसकी मालिश करें। बच्चे को स्वेटर, मोजे और टोपी पहनाकर सुलाएं। फ्रेंड्स, यदि आपको ठंड के महीने में सर्दी खांसी से बचकर रहना है तो ठंडे चीज़ का प्रयोग न करें। कोल्ड ड्रिंक न पिए, आइसक्रीम न खाएं, दही न खाएं। दोस्तों, रात को जल्दी सोएं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। थैंक्स टू वॉच।